नमस्कार, आवाज एंटरप्रेन्योर में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे 3D प्रिंटिंग की। 3D प्रिंटिंग एक ऐसी टेक्नोलॉजी जो दुनिया बदल देगी। ये स्टेटमेंट अगर आप 3 साल पहले सुनते तो सोच में पड़ जाते कि आखिर 3D प्रिंटिंग क्या-क्या कर सकती है। लेकिन 3D प्रिंटिंग का यूज आज कंस्ट्रक्शन, मेडिकल, फैशन इंडस्ट्री के साथ फूड इंडस्ट्री में भी काफी ज्यादा हो रहा है और ये चलन अब भारत में भी तूल पकड़ने लगा है। आपकी सोच को हकीकत का रूप देने की अनोखी ताकत 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में है, तो जाहिर है इस सेक्टर में कारोबार के अनगिनत मौके भी तैयार हो रहे हैं। साहिस सॉफ्टटेक एक ऐसी कंपनी है जो 3D प्रिंटिंग, प्रोटोटाइपिंग और मॉडल मेकिंग जैसी सर्विसेज ऑफर कर रही है। आइए इनके जरिए जानते हैं 3D प्रिंटिंग का इस्तेमाल बिजनेस में कैसे किया जा रहा है। कॉलेज स्टूडेंट्स को प्रोजेक्ट और प्रेजेंटेशन के लिए लगने वाले 3D ऑब्जेक्ट्स बनाने पर कंपनी का फोकस रहेगा, ताकि आगे चलकर यही स्टूडेंट्स कॉर्पोरेट इस्तेमाल के लिए साहस की सर्विस का फायदा उठा सके। इस दोहरे उद्देश्य के साथ साथ कंपनी कॉर्पोरेट और इंडस्ट्रियल ग्राहकों को जोड़ने पर भी अपना फोकस बनाए रखेगी। इसके लिए इस साल के अंत तक हॉबी प्रिंटर जो 2 लाख तक की कीमत में अवेलेबल होते हैं और एक इंडस्ट्रियल इस्तेमाल का प्रिंटर जिनकी कीमत 10 लाख से 3 करोड़ की रेंज में होती है, इन मशीन्स में कंपनी निवेश करेगी। पिछले साल हुए 4 गुना ग्रोथ को 2 गुना होने की उम्मीद फाउंडर्स जता रहे हैं। आप देख रहे हैं आवाज एंटरप्रेन्योर। इस हफ्ते हमारी नजर है 3D प्रिंटिंग पर। ब्रेक से पहले हमने देखा कैसे साहस सॉफ्टटेक 3D प्रिंटिंग के जरिए अपने कारोबार को एक नया डायमेंशन दे रहे हैं। अब हम बात करेंगे 3D प्रिंटर्स बनाने वाली कंपनी ब्रह्मा 3 के को-फाउंडर अरविंद नाडिग से और इस स्पेस का पोटेंशियल की समझ रखने वाली गार्टनर इंडिया की झलक शाह से। आप दोनों का ही स्वागत है CNBC आवाज पर। झलक, सबसे पहला सवाल मैं आप ही से पूछना चाहूंगी। 3D प्रिंटिंग जो है विदेशों में इसका काफी एडवांस्ड यूज हो रहा है, लेकिन भारत में एक नेसेंट स्टेज पर है। आपको लगता है अब भी भारत में मौके काफी ज्यादा है शुरुआती कारोबार में? सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि पिछले 12 महीनों में इंडिया ने एक ट्रांसफॉर्मेशन देखा है 3D प्रिंटिंग में। पिछले साल हमारे पास बहुत सारे लोकल मैन्युफैक्चरर्स नहीं थे जो 3D प्रिंटर्स बनाते थे, बट इस साल 2014 में हमारे पास बहुत सारे लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं विद इन द कंट्री जो 3D प्रिंटर्स ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म्स पे बनाते हैं। तो एक जैसे कि बोल सकते हैं कि बहुत ही वाइब्रेंट टाइप का मार्केट है और बहुत सारे हॉबिस्ट्स और नए तौर पे आने वाले एंट्रेंट्स ये सारे प्रिंटर्स ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म्स पे बना रहे हैं। और अगर देखने जाए तो बहुत सारे इंडस्ट्रीज है जहाँ 3D प्रिंटिंग ऑलरेडी इंडिया में यूज हो रहा है, बट ये एक चीज मैं कहना चाहूंगी कि जो यूज है वो इतना वाइड स्प्रेड नहीं है। झलक के पास यहाँ पर जाना चाहूंगी। झलक, अगर आप मुझे ये बताएं कि इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल क्या आपको लग रहा है हर छोटी बड़ी कंपनी करेगी या फिर प्राइमरीली इस समय ज्यादा स्कोप बड़ी कंपनियों का ही इस टेक्नोलॉजी को अडेप्ट करने में है? जब एक प्रिंटर आप बेच रहे हैं और जब कोई प्रिंटर खरीदता है वो खुद में एक SME बन जाता है, वो खुद में एक जॉब क्रिएट करता है, क्योंकि तुम्हें डाइज की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें एक बहुत सारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है और तुम एक मशीन से बहुत सारे प्रोडक्ट्स बना सकते हो। दूसरी बात ये हो जाती है कि जो हम बोलते हैं कस्टमर इंटीमेसी जो होती है वो ये टाइप के 3D प्रिंटिंग से बहुत इंक्रीज हो सकती है, क्योंकि इसमें है अपॉर्चुनिटी कस्टमाइजेशन की और स्पेशली मास कस्टमाइजेशन की। जो लो वॉल्यूम प्रोडक्ट्स है, जो शॉर्ट रन मैन्युफैक्चरिंग जिसे हम बोलते हैं, वो 3D प्रिंटिंग में बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है, क्योंकि आप आइटम्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। आपको बल्क में चीज़ें बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो एक ये चीज़ है कि ऑनलाइन जब इंटीग्रेट करेंगे आप इस मास कस्टमाइजेशन के साथ तो एक बहुत बड़ा मार्केट खुल जाएगा SME के, स्पेशली इंडिया जैसे मार्केट में। मैं कहूँगी ये बहुत सारा जॉब क्रिएट कर सकता है और बहुत सारा अपॉर्चुनिटी प्रेजेंट कर सकता है। जी, इनफैक्ट आपने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की बात जो कही है अरविंद, उसी पे झलक मैं आपसे ये समझना चाहूंगी। कुछ लोग ये पहले मान रहे थे जब इनिशियल रिपोर्ट्स आने लगी थी 3D प्रिंटिंग की कि ये मैन्युफैक्चरिंग में का एक सब्स्टिट्यूट होगा। क्या आपको लग रहा है एक सब्स्टिट्यूट होगा या फिर ये एक सपोर्टिंग लाइन रहेगी किसी भी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के लिए गोइंग फॉरवर्ड? ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग को ये रिप्लेस नहीं करेगा, ये कॉम्प्लीमेंट करेगा ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग को, क्योंकि तुम्हारा जो एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होता है वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है। उसका एक पार्ट 3D प्रिंटिंग बन सकता है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप SME ले लो तो वो राइट फ्रॉम द बिगनिंग, जब से प्रोडक्ट की शुरुआत होती है, जहां से हम बोलते हैं प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस होता है,
टू द फाइनल फिनिश्ड गुड, जहां हम बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग खत्म हो गया, वहां तक कोई से भी स्टेज पे आप अपने हिसाब से जो स्टेज पे आपको मैक्सिमम बेनिफिट है वो स्टेज पे आप 3D प्रिंटिंग एम्प्लॉय करें। फॉर एग्जाम्पल, अगर एसएमई सोचता है कि नहीं, जो ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग से प्रोटोटाइपिंग हो रहा है वो 3D प्रिंटिंग से सस्ते में या बेटर तरीके से हो सकता है, तो वो ये कर सकते हैं, क्योंकि डिजाइनिंग का जो पार्ट होता है उसमें डिजाइनिंग के लिए 3D प्रिंटिंग के बहुत सारे ऑप्शंस जो है वो अवेलेबल है। डिजाइनिंग इतनी कॉम्प्लेक्स नहीं होती, तो आप बार बार वो डिजाइनिंग का इटरेशंस बना सकते हैं, आप प्रोटोटाइपिंग कर सकते हैं। इससे प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस जो होता है वो बहुत स्मूथ और ईजी हो जाता है। दूसरे एंड पे अगर आप देखेंगे तो ये तो बिल्कुल इनिशियल स्टेज वाली बात हो गई कि प्रोडक्ट डेवलपमेंट में चल रहा है। दूसरे स्टेज पे आप देखेंगे तो जब फाइनल प्रोडक्ट जो है, जो आप मार्केट को देना चाहते हैं, आप नए प्रोडक्ट्स बना सकते हैं। इससे क्या होगा, आप नए प्रोडक्ट लाइंस क्रिएट कर सकते हैं खुद के लिए और नए मार्केट्स एंटर कर सकते हैं।